जी अस्सलाम वालेकुम। जानी गोट फार्म की तरफ सब भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। भाईजान ये बच्चों वाली बकरी है अम्बरसरी। बच्चे देख लें, क्वालिटी चेक करें भाई। जो शौकीन भाई हो रब्ता कर सकता है। ये नर है, दूसरी साइड पे मादी है। 2.5 से 3 महीने की उम्र है बच्चों की। ये इनकी माँ है, वाइट आइज है। कान देख लें बच्चों के, प्योर अम्बरसरी। इनका जो बाप है उसका कद 46-47 इंच कद है, प्योर अम्बरसरी बच्चे। बकरी देख लें, क्वालिटी देखें भाई। जो शौकीन भाई और रब्ता कर सकता है। मोबाइल नंबर है 0370-33-634 0370-33-634। देखो